तो नमस्कार। आज हम देखेंगे कि कैसे हम वाटर अलार्म ओवरफ्लो टैंक कैसे यूज़ करते हैं। ठीक है, सबसे पहले ये बॉक्स मैंने प्राप्त कर लिया हूँ, ऑनलाइन बुलाया था। ठीक है, इसे हम ओपन करते हैं। ये देखिए ऐसा ये ओपन हो जाएगा। ठीक है, ये ओपन है, ये बॉक्स है इसका। ठीक है, देखिए ये वाटर ओवरफ्लो अलार्म का। ठीक है ये, ठीक है, इसको हम ओपन करते हैं और कैसे यूज़ करते हैं प्रैक्टिकली देखते हैं। ठीक है, ये बॉक्स को ओपन कर लेंगे हम। ठीक है, ये ओपन हो गए। देखिए ये है वाटर ओवरफ्लो अलार्म। ठीक है, ये देखिए ये प्लग है साइड में है, इसको बोर्ड में लगाना है। ठीक है, और ये जो दो दिए हैं वाइट वाइट वायर, ये दो वायर जो दिए हैं इनको आपको लंबा कर कर आपके आपके सिंटेक्स में ले जाना है दोस्तों। ठीक है, ये दोनों वायर को देखें, ये मैं प्रैक्टिकली बता रहा हूँ आपको। ठीक है, समझ लीजिए एक ये सिंटेक्स है और इसमें इतना पानी भरा हुआ है। ठीक है, ये दो वायर रख लेते हैं हम। ठीक है, ये ऐसे रख लीजिए, एक प्रैक्टिकली आपको लंबा करके ले जाना होगा। ठीक है, और ये जो एक जो वायर है ये इसको प्लग को आपको इस पर लगाना होगा। ठीक है, स्टार्ट कर देते हैं, ओपन कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, देखिए अभी कुछ बज नहीं रहा है। ठीक है, ये चालू है वाटर ओवरफ्लो वाला, और पानी देख लीजिए आधा है, वायर अभी टच नहीं हुए। ठीक है दोस्तों, अब हम धीरे धीरे पानी बढ़ाते हैं। ठीक है, ये देखिए पानी भरते भरते जा रहे हैं, इसे समझ लीजिए सिंटेक्स भरते जा रही है आपकी। ये देख लीजिए, ये देखिए जैसे ही पानी टच हुआ तो ये आपकी अलार्म बजने लगी। ठीक है दोस्तों, ये आपको होगी बस। ठीक है, तो दोस्तों ये देख लीजिए आप कैसे ये काम करता है। ठीक है, ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है, आपके पानी की सेविंग करेंगी और आपका जो पानी ओवरफ्लो होता है वो नहीं होगा, आपको रिंग हो जाएगा। दोस्तों ये बहुत अच्छी चीज़ है, आप इससे बहुत सारा समय अपना सेव कर सकते हैं। आपको बार बार सिंटेक्स को देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है, जैसे ही आपका पानी का लेवल टच होगा इस वायर को तो आपको ये अलार्म बजने लगेगा। तो दोस्तों ये आप इसे मैंने लिंक दिया हूँ नीचे से बाय कर सकते हैं। और दोस्तों ये बहुत ही बढ़िया गैजेट है आपका समय बचाने के लिए, और आपको पानी जो ओवरफ्लो होता है वो ना हो सिंटेक्स के लिए। ठीक है दोस्तों, इसे आप ऑनलाइन बुक कर सकते हैं, नीचे मैंने लिंक दिया हूँ। और आप हमारी हेल्प को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। दोस्तों ये बहुत अच्छे गैजेट्स हैं, मैं आपके लिए ऐसे ऐसे गैजेट्स के वीडियो लाते रहूँगा। आशा करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आएगा, तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, ताकि हम आपके लिए ऐसे ऐसे वीडियो बनाते रहें। थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।